हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि कफ़ या खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है उसके बारे में बताऊंगा। और आप ये वीडियो मेरा पूरा देखें, पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और अगर आपको कोई भी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके उसका सॉल्यूशन जान सकते हैं। तो मैं डॉक्टर अशफाक, मैं आप सबका अपने चैनल में बहुत बहुत वेलकम करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो मैं होम्योपैथिक मेडिसिन आपको बताने जा रहा हूँ, वो जो होम्योपैथिक मेडिसिन, जितनी भी होम्योपैथिक मेडिसिन खांसी के लिए, कफ के लिए जो मार्केट में अवेलेबल है, ये जो है बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है। ये एक सिरप है जिसका नाम है वीज़ल मिक्सचर। वीज़ल मिक्सचर नाम से ये आती है, वीज़ल कंपनी इसको बनाती है और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। अगर आपको बहुत ही खांसी रहती है और आपके जो लंग्स हैं उसमें जो है बलगम जमी हुई है और बलगम जो है खांसने के बाद भी नहीं निकलती, तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव। अगर आपको बहुत ही तीव्र खांसी, वायलेंट कफ जिसको कहते हैं, उस तरह के प्रॉब्लम है और आपको खांसी का मतलब इतनी ज़ोर से खांसी आती है कि आपके चेहरा लाल हो जाता है, तो भी ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। या बच्चों में निमोनिया की प्रॉब्लम है, या ट्यूबरकुलोसिस टीबी की प्रॉब्लम है, या जो है खांसते खांसते जो है सफोकेशन होने लगता है, दम सा उनका घुटने लगता है, बच्चों में भी बड़ों में भी, ये सभी में जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसको जो है आप यूज़ करें तो आपको अगर कोई भी कफ या खांसी या कोई भी आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। वीज़ल मिक्सचर ये एक सिरप है, इसको आप यूज़ करेंगे तो आपको खांसी या रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम कोई भी है, आपको है, बच्चों को है, या किसी को भी फैमिली में है, तो सबके लिए जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन। अगर आपके जो लंग्स हैं उनमें बलगम जमी हुई है और निकल नहीं पा रही है वो बलगम, और आपको उससे बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है, आपको सांस सी जो है घुट रही है आपकी, या पूरी तरह से सांस नहीं आ रही, उसमें भी जो है सिम्टम्स में भी होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो ये मैंने इसका इफ़ेक्ट बताया, किस किस प्रॉब्लम में ये यूज़ कर सकते हैं इसको। अब मैं आपको इसकी डोज बताता हूँ। वीज़ल मिक्सचर जो सिरप है, इसको बड़े और छोटे दोनों यूज़ कर सकते हैं। ये बड़ों के लिए जो बड़ा चम्मच होता है, टेबल स्पून जिसको कहते हैं, एक चम्मच उसको खाने से आधा घंटा पहले, आधा घंटे बाद, दिन में 3 बार लें, एक चम्मच लें। और बच्चों के लिए जो छोटा चम्मच होता है, टीस्पून जिसको कहते हैं, एक चम्मच सुबह दोपहर शाम, दिन में 3 बार लें। 1-2 दिन ही लेंगे तो अगर आपकी खांसी, आपने तरह तरह की दवाइयाँ यूज़ की हैं, मेडिसिन यूज़ की हैं, उसको लेने के बाद भी अगर आपकी कफ़ की प्रॉब्लम है और आपको जो है इसमें जो है कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, तो वीज़ल मिक्सचर जो वीज़ल कंपनी का होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसको आप यूज़ करेंगे तो आपको जो भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, कफ है, ब्रोंकियल अस्थमा, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, इसके साथ में निमोनिया या कोई भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, खांसते खांसते आपका चेहरा लाल हो जाता है, इस तरह की अगर प्रॉब्लम है तो ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो। मैंने होम्योपैथिक मेडिसिन वीज़ल मिक्सचर के बारे में आपको बताया। अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचता रहे। तो आज के लिए इतना ही। बाय, थैंक यू एंड टेक केयर।